शुभ सकाळ जय जगन्नाथ। आज मु गोटे वीडियो बनैबी एबे जेहेतु ठंडा काश जर समस्त को लगी रही तेणु आज गोटे मु आयुर्वेदिक टी बनैबी। देखंतु एटा मु खाली पानी नेची सेथिरे टिके आगुरु मु पक्के देइथिली से आयुर्वेदिक चाहाटा। तेणु फास्ट आपण खाली पानी नेबे से पानी रे मो पाखे एमती गोटे शुद्धि आयुर्वेद सबू आयुर्वेदिक जिनिस गुड़ाक जड़ी बूटी गुड़ाक मिसिकी रही मुझे नहीं कि 2 चमच 2 ରୁ 2.5 चमच पकेबी खाली पानी रे पकेकी एटा को फुटेबी। फुटे सरला परे यार पानीटा अधा बा ताठू टिके अधिका रहिले चलिबो, किंतु जड़ी बूटी गुड़ाक पूरा फुटिकी तार पानीटा बाहर दरकार। से गुड़ मिसेकी आपण पीले ठंडा काश जर तापरे तंटीर किसी प्रॉब्लम थिले तंसिलर सेटा भी आराम लागिबो कमी जिवो। तेणु देखंतु संग माने मु प्रथमे साधा पानी रे ये जड़ी बूटी एटा 10 मिनिट हो गलानी। देखंतु फुटिला परे केमिति तार पानीटा भी चेंज हो गलानी, आहुरी रेड कलर हबो। जेते जेते फुटिबो तार से जड़ी बूटीर रस गुरा बाहर जीवो से आहुरी कलर आसीबो। देखंतु पानी भी कमी आसलानी, तथापि आहुरी फुटेया पई पड़िबो। मिनिमम 15 ରୁ 20 मिनिट फुटेया पड़िबो। फुटी सारला परे ही तार सब रस बाहरिले सेटा काम दबो। एबे हमर चाहा रेडी ही जाइछि। पानी भी देखंतु केते मरी जाइछि आ पूरा रेड कलर आसी जाइछि। एटा मु छाणी देबे इथरे। तापरे टिके ब्रश साउंड बंद कलो। मो इथरे लिक्विड गुड़टा मिसई दउची। जेहेतु तंटी पाई गुड़टा भल मुझे गुड़ मिसौची। आपण चाहिए हनी एथरे भी मिसई पारिबे। तेणु मत एतिकी गुड़ दरकार कहीं पिला माने खाइबे तो। तेणु एथरू एतिकी गुड़ बाहर करिकी मिसई दउची। आ चाहिए भी अल्प टिके मिसई देले चलिबो। टेस्ट पाई पिला को टिके जेहेतु मीठा लागिले भल लागिबो बोली मु दउची। एबे हमर आयुर्वेदिक चाहाटा रेडी हो जाइछि। थैंक यू, गुड मॉर्निंग, हैव ए गुड डे।